अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मिस्टर मोहित हॉबी। ये हम एक फिंच का पेड़ लेके आए हैं। इसमें मेल और फीमेल की पहचान करना बहुत आसान है। ये मेल है, इसकी गर्दन ब्लैक है। ये फीमेल है, इसकी गर्दन बिल्कुल साफ़ है। इसको आप एक पे एक ही पिंजरे में भी रख सकते हैं। ये बहुत छोटा परिंदा है। ये खाने में बारीक कंगनी और बारीक बाजरा खाते हैं। आप इनके लिए 2 से 3 स्टिक लगाएं जिससे ये ऊपर नीचे उड़ सकें। आप इनके लिए, अगर ये ब्रीडर नहीं है, हमने इनके लिए समुद्री जाग और कैल्शियम ब्लॉक रखना है। मैं जल्दी इसकी पूरी वीडियो आपके साथ शेयर करूँगा। शुक्रिया।